हाँ वैसा भी ना वाइट 16 सही है। ठीक है ना। 16 हाँ वाइट और ब्लैक पर 16 वोल्टेज। व्हाइट और येलो पर वाइट और येलो 7-8 वोल्टेज होने चाहिए, 15 तक भी जाएंगी ये। अच्छा 3 है 3 वोल्टेज आ रहे हैं। हाँ डीसी तो 0 से यहाँ दिखा रखा है हाँ 7-8 वोल्टेज। अगर ये वोल्टेज तुम्हें मिल रही है तीनों तो पीसी भी ठीक है। इसका फोटो लो रोहित सर। ये हर एक मोटर पे तुम्हें मिलेगा बना हुआ। फोटो आ गया ओके फोटो सही आ गया तू